यह कहानी एक कबूतर और एक तोते की है जो एक दूसरे के प्रति गहरी भावना रखते हैं। कबूतर अपने प्यारे दोस्त की देखभाल करता है और वह हमेशा उसके पास रहता है। वे एक साथ कई रोमांचक क्षण बिताते हैं जहां कबूतर अपने मित्र को खुश करने के लिए छोटी छोटी बातें करता है। दोनों परिंदे एक दूसरे की संगति का आनंद लेते हैं। कबूतर और तोता एक दूसरे के साथ खेलकर अपनी दोस्ती को और भी मजबूत करते हैं। उनका रिश्ता समय के साथ और भी गहरा होता जाता है।